जय हिंद फ्रेंड्स, आपण माने समस्ते भल भावे जानती भारतीय स्थल सेना एवं नौसेना रे अस्त्र शस्त्रर आवश्यकता हाराहारी ठीक ठाक रहिथिबा बेले वायुसेनार आवश्यकता को पूरण करिबा पई आउ 10 वर्ष लागि जाई पारे। मु एठारे कहूनी जे स्थल सेना एवं नौसेना रे कोनोसी अत्याधुनिक अस्त्र शस्त्रर आवश्यक नाही, किंतु भारतीय वायुसेना रे लढई विमान र जेते आवश्यक अछि एहाकू पूरण करिबा पई भारत सरकार अनेक वर्षरु संघर्ष करि आसुछंती, तथापि वायुसेनार आवश्यकता को पूरण करा जाई पारु नाही। सेथि पई आपण माने नोटिस करिथिबे डिफेंस अपडेट न्यूज रे इंडियन एयर फोर्स विशेष चर्चा रे रही आसीछि। वायुसेनार आवश्यकता को पूरण करिबा पई भारत सरकार अनेक प्रोजेक्ट हातकू नैछंती। वायुसेना रे वर्तमान 31 स्क्वाड्रन लढई विमान सेवा रे रहिथिबा बेले चीन पाकिस्तान को जदि एका संगरे काउंटर करा जिवो तेबे भारत को 42 स्क्वाड्रन लढई विमान रो आवश्यक हेबो, अर्थात वायुसेना रे 334 टी लढई विमान रो आवश्यक रहिछि। लेटेस्ट मीडिया रिपोर्ट मुताबक भारतर डिफेंस मिनिस्ट्री रो एक हाई लेवल कमिटी भारतीय वायुसेना रे कम हेउथिबा लढई विमान रो स्क्वाड्रन स्ट्रेंथ को दृष्टि रे रखी वर्तमान एहार फाइटिंग कैपेबिलिटी को वृद्धि करिबा पई नुआ MRFA टेंडर बा मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट टेंडर को मंजूरी दैछंती। एही कमिटी रो मीटिंग रे जहा वार्तालाप होइथिला एहा मुताबक भारतीय वायुसेना निज कैपेबिलिटी रो रिक्वायरमेंट पई केस तयारी करिवो एवं भारतीय रक्षा मंत्रणालय एक टाइम बाउंड मैनर रे अलगा अलगा लेवल रे से सब आवश्यकता रो अप्रूवल उपरे काम करिवो। तेबे आसंतु विस्तार रे जानिबा को चेष्टा करिबा एही MRFA टेंडर अंतर्गत केउ विमान को किना जाई पारे, किंतु यह जानिबा पूर्वरु आपण मानकु एक छोट रिक्वेस्ट वीडियो को एक प्यारा लाइक करिबा सहित कमेंट बॉक्स रे जय हिंद लेखिबा को भूलंतु नाही। हां फ्रेंड्स, डिफेंस मिनिस्ट्री तरफरु MRFA टेंडर को एभली समय रे मंजूरी दिया जाईछि जहा कि अमेरिका तरफरु भारत को F-35 विमान रो ऑफर करा जाईछि। अन्य पटे रूसिया मध्य निजर सुखोई 57 विमान भारत को ऑफर करिछि। तेबे MRFA टेंडर रे भारतीय वायुसेना केउ विमान को किनिबो एवं कोन सब प्रॉब्लम आसी पारे जानिबा को चेष्टा करिबा। प्रथमे फ्रांस रो राफाल विमान उपरे आलोचना करिबा। जदि वायुसेना राफाल विमान को किनिबा को चाहे तेबे वर्तमान समय रे एही विमान वायुसेना पई परफेक्ट हेबो, किंतु आगामी 5-6 वर्ष परे एही विमान आउटडेटेड होई जिवो, कारण आगामी 5-6 वर्ष भितरे पाकिस्तानी वायुसेना रे दुईटी 5th जनरेशन लढई विमान शामिल होई सारिथिबो। पाकिस्तानी वायुसेना रे चाइना रो J-35 विमान एवं तुर्की रो कान फाइटर जेट शामिल हेबो। एही दुईटी जाको विमान 5th जनरेशन स्टेल्थ विमान हेबो, तेनु राफाल विमान उक्त दुईटी विमान को काउंटर करि परिबो नाही। आपण माने जानंती लढई विमान को जेउ देश भी किनी थाए एहाकू आगामी 30 वर्ष पर्यंत ऑपरेट करिबा पई ही किनी थाए। एहा छडा फ्रांस निकट रे राफाल विमान रो 200 रु अधिक पेंडिंग ऑर्डर पड़ी रहिछि। जदि वायुसेना एही विमान को चयन करे तेबे आगामी दिन रे सप्लाई चेन को नै प्रॉब्लम क्रिएट होई पारे। एहा व्यतीत राफाल विमान रो प्रति यूनिट कॉस्ट एते महंगा अटे जे मुंड घुरी जिवो। द्वितीय ऑप्शन वायुसेना निकट रे ग्रिपन लढई विमान रहिछि। साब ग्रुप रो कहिबा मुताबक जदि भारत ग्रिपन विमान को किनिबो तेबे प्रति वर्ष 25 टी विमान भारत रे तयारी करी वायुसेना को डेलीवर करि परिबो, किंतु ग्रिपन तेजस विमान कैटेगरी रो विमान अटे। एहाकू किनी वायुसेना को कोनोसी फायदा हेबो नाही। तृतीय ऑप्शन हैला रूसिया रो Su-57 विमान। एही समय रे रूसिया निजर Su-57 विमान भारत को ऑफर करिबा सहित फुल TOT एवं लोकल प्रोडक्शन रो प्रस्ताव रखिछि। जदि भारतीय वायुसेना एही विमान को चयन करे तेबे आम भारत रे ही सुखोई 30 MKI विमान फैसिलिटी रे तयारी करा जाई पारे, किंतु एही विमान रो सबुठारु बड़ प्रॉब्लम हैला इंजिन। रूसिया एही विमान रे वर्तमान सुधा AL-51 इंजिन इंटीग्रेट करी नाही। एहा छडा एथिरे कोनोसी पावरफुल राडार मध्य इंटीग्रेट करा जाई नाही। एही समय रे रूसिया ठारु अधिक पावरफुल राडार आम भारत निकट रे रहिछि। चतुर्थ ऑप्शन हैला अमेरिका रो F-35 विमान। जदि भारतीय वायुसेना F-35 विमान को किनिबो तेबे अमेरिका रो अनेक कंडीशन को मानिबा को हेबो। प्रथम कंडीशन हैला अमेरिका भारत को F-35 विमान रो टेक्नोलॉजी देबो नाही। द्वितीय कंडीशन हैला भारत निजे एही विमान रे कोनोसी अपग्रेड करि परिबो नाही कि स्वदेशी मिसाइल इंटीग्रेट करि परिबो नाही। एहा छडा विमान को ऑपरेट करिबा पई अनुमति रो आवश्यक हेबो, किंतु एही विमान रो सबुठारु मुख्य प्लस पॉइंट हैला अमेरिका एक वर्ष रे 120 रु 150 टी F-35 विमान रो प्रोडक्शन करि पारे। तेबे अकॉर्डिंग टू माय ओपिनियन भारतीय वायुसेना सुखोई 57 विमान को एही शर्त रे किनिबा उचित जदि सुखोई 57 सहित AL-51 इंजिन एवं ज्ञान बेस AESA राडार को इंटीग्रेट करिवो तेबे एही विमान भारत पई बेस्ट ऑप्शन हेबो। आपनक मतरे केउ विमान को किना जाई पारे कमेंट अवश्य करंतु एवं वीडियो जदि पसंद होइथिले वीडियो को लाइक शेयर करिबा सहित आम चैनल को सब्सक्राइब करिबा को भूलंतु नाही। जय हिंद, थैंक्स फॉर वाचिंग।